अगर आपको सोते समय परेशानी हो रही है, खर्राटे आ रहे हैं, सांस लेने में दिक्कत हो रही है, तो ये सिर्फ एक स्लीप रिलेटेड प्रॉब्लम या सांस रिलेटेड प्रॉब्लम होने से ज़्यादा आपके हार्ट अटैक, आपके ब्रेन अटैक, आपके शुगर के कंट्रोल ना होने या बीपी कंट्रोल ना होने का एक बहुत बड़ा कारण हो सकता है। और इस बीमारी को हम बोलते हैं ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया, जो कि सडन कार्डियक डेथ्स का, ब्रेन स्ट्रोक्स का बहुत इंपॉर्टेंट कारण है। तो अगर आपको सोते समय खर्राटे आते हैं या अचानक से सांस फूल जा रहा है, तो आप जल्दी से जल्दी डॉक्टर से कंसल्ट करें। थैंक यू वेरी मच।